आज की इस वीडियो में हम देखेंगे IFB टॉप लोड वॉशिंग मशीन का डेमो। ये 7 kg कैपेसिटी का वॉशिंग मशीन है। इसका मॉडल है TLRPSS 7 kg एक्वा। ये वॉशिंग मशीन का पूरा ऑपरेटिंग सिस्टम है। यहाँ से आप मशीन ऑपरेट कर सकते हैं। इसकी खासियत है कि इसमें आप कपड़े स्टीम भी कर सकते हैं। उसके साथ ये कपड़े गर्म पानी में भी कपड़े धो सकते हैं। इसमें इनबिल्ट हीटर है जो 40 से 60 डिग्री तक आप कपड़े गर्म पानी में धो सकते हैं। ये वॉशिंग मशीन 4 साल वारंटी के साथ आता है, 10 साल मोटर वारंटी और 10 साल स्पेयर सपोर्ट के साथ, यानी ट्री शील्ड प्रोटेक्शन के साथ ये वॉशिंग मशीन आता है। जब भी आप नई मशीन खरीद रहे हो तो मशीन इंस्टॉलेशन करने के पहले आधा इंची वॉशिंग मशीन का नल इस तरह से बिठाना पड़ता है। उसके साथ 16 एम्पेयर का पावर पॉइंट और ड्रेनेज का कनेक्शन, ये तीनों कनेक्शन आपको इंस्टॉल करने के पहले ही रेडी रखना पड़ता है। आगे देखते हैं कि वॉशिंग मशीन ऑपरेट कैसे करते हैं। ये वॉशिंग मशीन का डोर है, यहाँ से खुलेगा। अगर आप लिक्विड यूज़ कर रहे हो तो लिक्विड आप डायरेक्ट एक ब्लू ट्रे में यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे जो ब्लू ट्रे है आप लिक्विड डायरेक्ट इसमें यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको पाउडर यूज़ करना है तो ये ब्लू ट्रे को निकाल के ही रखना है। ये ब्लू ट्रे सिर्फ लिक्विड के लिए ही यूज़ करना है। अगर पाउडर यूज़ कर रहे हो तो ये ट्रे डायरेक्ट यहाँ पे बिठा के इसमें पाउडर आप यूज़ कर सकते हैं। जो भी एडिटिव्स रहेगा, कंफर्ट रहेगा, डेटॉल रहेगा, सेंट रहेगा, आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको ब्लीच पाउडर या लिक्विड यूज़ करना है तो यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। ये वॉशिंग मशीन का टावर फिल्टर है। जब भी आप कपड़े क्लीन करते हो तो कपड़े के धागे या लिंट इस फिल्टर में अटक जाती है। ये फिल्टर आपको 15 दिन में से एक बार क्लीन करना है। नल के नीचे या ब्रश से भी क्लीन कर सकते हैं। ये इस तरह से स्लाइड करके बैठेगा। कपड़े डालते समय एक एक कपड़ा डालना है। कम से कम 4 या 5 कपड़े रखना है मशीन के अंदर, और ज़्यादा से ज़्यादा टावर फिल्टर का जो लॉक है वहाँ तक आप कपड़े भर सकते हैं। ऊपर तक कपड़े नहीं डालना, ये लॉक की तरफ ही कपड़े डालना है। यहाँ से मशीन पावर ऑन होगा। बाय डिफ़ॉल्ट प्रोग्राम स्मार्ट सेंस पे आता है। मिक्स वाले ज़्यादा गंदे कपड़े रहेंगे तो आप इसमें क्लीन कर सकते हैं। ये टाइम अपने आप लेगा। जितना कपड़े का वेट रहेगा उतना ही वो टाइमिंग लेगा। जैसे स्टार्ट का बटन प्रेस किया तो ये सेंस करना चालू होता है, और जितना कपड़े का वेट रहेगा उस हिसाब से पानी लेके वो टाइम अपने आप ले लेगा। जितना ज़्यादा वेट रहेगा उतना ज़्यादा वो टाइम लेगा। अभी इसमें कपड़ा नहीं है तो एक वाटर लेवल सिलेक्ट करके उसने 59 मिनट का टाइम लिया। ये ऑटो पे प्रोग्राम चलते हैं, मिक्स और स्मार्ट सेंस। उसके बाद प्रोग्राम आता है एक्सप्रेस 30। कम गंदे कपड़े रहेंगे मिक्स वाले तो ये प्रोग्राम में आप क्लीन कर सकते हैं। ये 28 मिनट के लिए प्रोग्राम चलेगा। नेक्स्ट प्रोग्राम है जीन्स। जो कॉटन के कपड़े रहेंगे, बेडशीट रहेंगे, ब्लैंकेट रहेंगे, आप इसमें क्लीन कर सकते हैं। जो 7 kg तक जो कपड़े हैं, हेवी वेट कपड़े, इसमें आप क्लीन कर सकते हैं। उसके बाद प्रोग्राम आता है डेलिकेट्स। जो स्ट्रेचेबल कपड़े रहेंगे, पॉलिस्टर के कपड़े रहेंगे, नाजुक कपड़े रहेंगे, इस प्रोग्राम में आप क्लीन कर सकते हैं। ये 29 मिनट के लिए प्रोग्राम चलेगा। उसके बाद प्रोग्राम आता है स्टेन फाइटर। ज़्यादा ऑयली कपड़े रहेंगे या ज़्यादा मिट्टी वाले, दाग वाले कपड़े रहेंगे तो आप इसमें क्लीन कर सकते हैं। उसके बाद प्रोग्राम आता है मिक्स डेली। ये रेगुलर यूज़ के लिए प्रोग्राम है। मिक्स वाला हर रोज़ का जो कपड़े रहेंगे इसमें आप क्लीन कर सकते हैं। ये टाइमिंग अपने आप लेगा। जितना कपड़े का वेट रहेगा उस हिसाब से वाटर लेवल सिलेक्ट करके ये टाइम ले लेगा। उसके बाद जो फंक्शन आते हैं एक्सप्रेस 30, जो इसमें वाटर लेवल बाय डिफ़ॉल्ट 5 पे सिलेक्ट है। अगर आप कपड़े ज़्यादा डाल रहे हो, आधे से ऊपर डाल रहे हो कपड़े, तो आपको वाटर लेवल यहाँ से बढ़ाना पड़ेगा। यहाँ से आधे से ऊपर आप कपड़े डाल रहे हो तो यहाँ से वाटर लेवल का बटन प्रेस करके वाटर लेवल आप 6, 7, 8, जितना कपड़े ज़्यादा रहेंगे उस हिसाब से वाटर लेवल यहाँ से मैनेज कर सकते हैं। कम कपड़े हैं फिर भी वहाँ से 1, 2, 3 ऐसे वाटर लेवल सिलेक्ट करके आप वाटर लेवल ले सकते हैं। उसके बाद प्रोग्राम आते हैं वॉश, रिंस और स्पिन। आपको अलग से सिर्फ वॉश करना है, रिंस करना है, स्पिन करना है तो यहाँ से आप कर सकते हैं।
एक बार प्रेस किया, यहाँ से आप कपड़े सिर्फ वॉश कर सकते हैं, और एक बार प्रेस किया तो यहाँ से कपड़े आप सोक भी कर सकते हैं, यानी कपड़े आप भिगा भी सकते हैं। इसमें कपड़े ड्राई नहीं होंगे, सिर्फ वॉश और सोक होंगे। उसके बाद प्रोग्राम आता है रिंस। कपड़े सिर्फ पानी में से खंगाल के निकालने हैं, यानी पानी में से निकालने हैं, तो ये प्रोग्राम लगा सकते हैं। उसके बाद स्प्रे रिंस, आपको सिर्फ पानी के ऊपर स्प्रे करना है, कपड़े के ऊपर स्प्रे करना है पानी, तो आप स्प्रे रिंस ले सकते हैं। उसके बाद प्रोग्राम आता है स्पिन। सिर्फ कपड़े आपको ड्राई करना है, तो यहाँ से कपड़े आप डायरेक्ट स्पिन प्रोग्राम पे लगा के कपड़े सिर्फ ड्राई कर सकते हैं। उसके बाद ऑप्शन आता है एक्वासेव। अगर मशीन में का पानी आपको कहीं और जगह यूज़ करना है तो एक्वासेव ऑप्शन यूज़ करके आप पानी बचा सकते हैं। इसमें कपड़े ड्राई नहीं होंगे। जब भी आप एक्वासेव प्रोग्राम सिलेक्ट करते हो, मशीन के अंदर पानी स्टोरेज होकर रहेगा। उसके बाद आप स्पिन करके वो पानी किसी और चीज़ के लिए यूज़ कर सकते हैं। यहाँ से एक्वासेव प्रोग्राम एक्टिव होगा। उसके बाद प्रोग्राम आता है डिले स्टार्ट। मशीन आपको देर से चालू करना है, 1 घंटा, 2 घंटे, 3 घंटे, 4 घंटे, जितने देर से आपको मशीन स्टार्ट करना है, यहाँ से आप डिले स्टार्ट मैनेज कर सकते हैं। उसके बाद प्रोग्राम आता है चाइल्ड लॉक। रिंस और स्पिन का बटन 3 सेकंड प्रेस करने से चाइल्ड लॉक प्रोग्राम एक्टिव हो जाएगा। उसके बाद टेम्परेचर भी आप यहाँ से मैनेज कर सकते हैं, जितना आपको टेम्परेचर चाहिए उतना। यानी गर्म पानी में कपड़े आपको क्लीन करना है तो आपको 40 डिग्री, 60 डिग्री, जितना चाहिए वो प्रोग्राम आप मैनेज कर सकते हैं। उसके बाद कपड़े को अगर स्टीम देना है तो मिक्स डेली और जीन्स प्रोग्राम के लिए स्टीम प्रोग्राम अवेलेबल है। अगर स्टीम करना है तो यहाँ से आप कपड़े स्टीम कर सकते हैं। उसके बाद प्रोग्राम आता है एयर ड्राई। अगर आपको ड्रम मॉइस्चर फ्री करना है, अगर मशीन आप ज़्यादा दिन तक बंद रख रहे हो तो आपको ड्रम मॉइस्चर फ्री करना है, तो ये 3 सेकंड बटन प्रेस करने से एयर ड्राई प्रोग्राम एक्टिव हो जाएगा। इसमें आपको कपड़े नहीं डालना है, ये सिर्फ खाली घुमाना है। उसके बाद प्रोग्राम आता है टब क्लीन। डिले का बटन 3 सेकंड प्रेस करने से टब क्लीन प्रोग्राम एक्टिव हो जाएगा। अगर आपको ड्रम क्लीन करना है, टब क्लीन करना है, तो इसके लिए डिस्केल पाउडर अलग से आता है, वो पाउडर डाल के आप टब क्लीन प्रोग्राम एक्टिव कर सकते हैं। ये 2 या 3 महीने में से एक बार मशीन को टब क्लीन पाउडर डाल के खाली ही घुमाना है। उसके बाद ये एक्सप्रेस 30 प्रोग्राम है। ये प्रोग्राम बाय डिफ़ॉल्ट 5 लेवल तक वाटर लेवल लेता है। अगर आपके कपड़े ज़्यादा है तो वाटर लेवल आप यहाँ से मैनेज कर सकते हैं। जितना ज़्यादा कपड़े रहेंगे या कम कपड़े रहेंगे उस हिसाब से आप वाटर लेवल मैनेज कर सकते हैं। उसके बाद कोई भी प्रोग्राम आप चूज़ करके, यहाँ पे मैंने मिक्स डेली प्रोग्राम लिया है। मिक्स डेली प्रोग्राम, कोई भी प्रोग्राम चूज़ करके आप यहाँ से मशीन स्टार्ट कर सकते हैं। अभी मैंने मशीन स्टार्ट कर दिया। उसके बाद वो वाटर लेवल सेलेक्ट करके पानी लेना चालू कर देगा। जैसे ही पानी की लेवल कंप्लीट हो जाएगी वो मशीन वॉश के लिए चला जाएगा। देख सकते हैं यहाँ से आप पानी ले रहा है, जितना कैपेसिटी का वाटर लेवल सेलेक्ट किया है उस हिसाब से वो पानी लेगा। उसके बाद मशीन वॉश के लिए चला जाएगा। उसके बाद मशीन में इस तरह के सब फीचर्स हैं। इसमें देख सकते हैं एक्स्ट्रा लार्ज फ़िल्टर, जो लिंट फ़िल्टर है वो बड़ा दिया हुआ है। ये 15 दिन में से आपको एक बार इसको क्लीन करना है। इसका साइज़ जो है बड़ा दिया है, यानी जितनी लिंट हो सके इसमें जमा हो जाएगी। उसके बाद इन बिल्ट व्हील्स है, मशीन ईजी मूव कर सकते हैं। पीछे की तरफ 2 व्हील्स दिए हुए हैं। लो प्रेशर वाटर फिल, यानी मशीन का वाटर का लेवल प्रेशर अगर कम है फिर भी मशीन ऑपरेट होगा। ऑटो रिस्टार्ट है। उसके बाद स्मार्ट सेंस है। स्मार्ट सेंस के लिए 2 प्रोग्राम है, मिक्स डेली और स्मार्ट सेंस। ये 2 प्रोग्राम पे आप लगा सकते हैं। उसके बाद ऑटो इनबैलेंस, अगर कपड़े कम ज़्यादा हो गए, अनबैलेंस हो गया तो फिर से ये बैलेंस करके मशीन स्टार्ट होगा। वोल्टेज प्रोटेक्शन है और ऑटो डायग्नोसिस। ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए।